हे दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है आर्यन जायसवाल और आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप अपनी टाइपिंग को सुधार सकते हैं। उसके साथ-साथ अपनी एक्यूरेसी को सुधार सकते हैं। इसके साथ ही साथ यहाँ पर आप ऑनलाइन टेस्ट दे कर के अपनी टाइपिंग के बारे में जान सकते हैं कि आपकी एक्यूरेसी कैसी है, आपकी स्पीड कैसी है और आप बैक स्पेस का यूज़ कर रहे हैं तो कितनी बार कर रहे हैं और उसके बाद आपका नंबर क्या आता है। आप यहाँ पर सब कुछ सीख सकते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी वेबसाइट लगी और मुझे लगा कि मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा जुड़े हुए हैं टाइपिंग से, तो मैं उन सब के लिए एक ऐसा वीडियो बना ही देता हूँ। क्योंकि आप लोगों के सवाल भी आ रहे थे कि कोई एक ऐसी वेबसाइट बताइए जहाँ पर हम जाके ऑनलाइन टेस्ट दे सकें क्योंकि ऑफलाइन टेस्ट तो आप दे ही रहे हो। तो यहाँ पर आप ऑनलाइन टेस्ट देकर के जान सकते हैं आपकी स्पीड क्या है, एक्यूरेसी क्या है, सब कुछ आप जान सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने गूगल ओपन कर रखा है अभी मोबाइल में क्योंकि मैं वीडियो मोबाइल में बना रहा हूँ इसलिए मैंने मोबाइल में ओपन कर रखा है। पर आपको ओपन करना है सिस्टम में, आपको पीसी में ओपन करना है जहाँ पर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है। आप गूगल ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है इंडियन टाइपिंग, इंडिया टाइपिंग जैसे कि मैंने यहाँ पर सर्च कर रखा है। जब आप इसको सर्च करेंगे तो आपके सामने गूगल कुछ ऐसा इंटरफेस खोल के देगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर। थोड़ी-सी हमारी जो नेट की स्पीड है वो स्लो है इसलिए यहाँ पर स्लो खुल रही है। तो यहाँ पर ओपन हो गई है। अब जब ये ओपन हो जाएगी तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पहला वाला लिंक है indiatyping.com आपको इसको ओपन करना है। जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफ़ेस खुल के आ जाएगा। आप देख सकते हैं इंडिया टाइपिंग यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके बाद आप थोड़ा-सा नीचे आएँगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर होम है और टाइपिंग ट्यूटर है, टाइपिंग टेस्ट है, टाइपिंग टिप्स है, डाउनलोड है, फ़ॉन्ट कन्वर्टर है और साथ ही साथ टाइपिंग जॉब्स है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कितने फ़ायदे मिल जा रहे हैं। अगर आपको टाइपिंग सीखनी है तो आप टाइपिंग ट्यूटर पे चले जाइए। अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है तो आप टाइपिंग टेस्ट पे चले जाइए। अगर आपको टाइपिंग टिप्स अगर आपको कुछ टिप्स चाहिए, यहाँ पर आपको कैसे टिप्स मिलेंगे आपको बता देता हूँ। जैसे आपको अपनी स्पीड कैसे बढ़ानी है, अगर आपको कुछ शॉर्टकट चाहिए तो आपको यहाँ पर मिल जाएँगे। आपको बहुत सारे टिप्स यहाँ पर देखने को मिल जाएँगे। इसके साथ ही साथ अगर आप इस ट्विटर को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको फ़ॉन्ट कन्वर्टर चाहिए तो यहाँ पर फ़ॉन्ट कन्वर्टर भी मिल जाएगा। इसके बाद आप ये टाइपिंग सीखने के बाद यहाँ पर टाइपिंग जॉब, ऑनलाइन टाइपिंग जॉब भी सर्च कर सकते हैं। तो देख सकते हैं ये कितनी अच्छी वेबसाइट है। तो आप इस वेबसाइट पे जाकर के अपनी टाइपिंग को सुधार सकते हैं, टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। आई होप आपको ये जो टाइपिंग टेस्ट वाला जो वेबसाइट है, आई होप आपको अच्छा लगा होगा। मैंने इसको खुद यूज़ किया, मुझे काफ़ी अच्छा लगा और आप भी इस वेबसाइट का यूज़ करके अपनी टाइपिंग को सुधार सकते हैं, अपनी टाइपिंग को और अच्छा कर सकते हैं, शार्पनर ला सकते हैं। तो आप जाकर इस टाइपिंग ट्विटर का यूज़ कर सकते हैं। तो जाइए आप यूज़ करिए और हाँ, यार जाने से पहले यार आपसे एक गुज़ारिश है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो। लाइक एम रखते हैं 50 लाइक का। तो आप मुझे पता है यार मेरे सब्सक्राइबर्स हो तो मुझे मुझे इसकी कोई दिक्कत नहीं है, आप लाइक कर ही दोगे। तो अभी के लिए बस इतना ही, वेट करते हैं नेक्स्ट वीडियो का, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।